السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دار ایجوکیشن کے ملٹی میڈیا سسٹم اینڈ ڈیزائن کے اندر آج ہم جو ڈسکشن کرنے جا رہے ہیں وہ یہ کہ ملٹی میڈیا ہم نے تھوڑی سی ڈسکشن لاسٹ میں کی، اب وہ یوز کہاں ہو سکتا ہے، وے ٹو یوز دا ملٹی میڈیا. وین ایور اے ہیومن یوزر از کنیکٹڈ ٹو دا الیکٹرانک انفارمیشن آف اینی کائنڈ، دا ہیومن انٹرفیس، ہیومن انٹرفیس سے کیا مراد ہے؟ پہلے دن سے یہ بات ہو رہی ہے، انٹرفیس کو سمجھ رہے ہیں آپ کہ وٹ از انٹرفیس. ہم کسی خاص موڈ سے سمجھ سکتے ہیں، اگر ایک انسان بہرا ہے تو گونگا اور بہرا ہے تو وہ کمیونیکیشن کیسے کر سکتا ہے؟ آپ کے اشارہ کے ذریعے، اشاروں کے ذریعے، تو یہ اس کا انٹرفیس ہے جس کو آپ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. اب اگر آپ کے سامنے کوئی گونگا آ کے چیخ چلا رہا ہوگا آپ اس کو نہیں سمجھ سکتے. اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی اس لینگویج کی تو یو کین ناٹ ہیو دا ابیلٹی. پہلے دن سے ہم بات کر رہے ہیں، ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ کمپیوٹر کین اونلی انڈرسٹینڈ ون تھنگ، زیرو اور ون، آن اور آف. زیرو ون بھی آپ کے لیے، آن اور آف، دس از اونلی سگنل. یہ کتنا آسان تھا انٹرفیس کو سمجھنا، اس کے لیے میں اس کو تھوڑی سی پاز کر رہا ہوں اپنے لیے. To a wider public, the latest technology that came in at the end of the 16th century was the idea of the chained library, whereby books could be instantly accessible to anybody who visited the library, and by simply extracting a book with the chain just long enough for the book to be lowered from the case onto the desk in front of the reader. And there the person could study the book as much as they wanted with no fear of them being able to remove it. For books to become generally available, they would have to lose their chains and become smaller and more affordable. Today, books are everywhere, written in hundreds of languages, about thousands of subjects. Once the exclusive property of a small educated class, they have become the foundation of modern culture. In the past few years, a competitor to the book has begun rooting itself in the culture of the young. But when the ancestors of the modern computer first appeared, they too were fabulously expensive, and they too were in the hands of a mathematical priesthood. 45 years ago, the idea that computers would ever play a popular role seemed even less likely than that illuminated manuscripts could lead to the paperback book. Even mathematicians found computers very difficult to use. They had to prepare their programs in the arcane language of the computer, punch them onto tape or cards, and bring them to a computer center to be run. And it rarely worked first time. Hey, what's going on here? Something must be wrong with your telescope. I found programming on the old big machines to be unbelievably frustrating, and I used to get really angry about it because I couldn't understand why the things weren't easier to use. I think it was bleak. A human being having to punch holes and lots of cards and keep these cards all straight, and you take this deck of what might be hundreds and hundreds of cards to a computer that can go away and you come back the next day and find out that your program executed up until card 433 and then it stopped because you left out a comma. So you take your deck of cards, you go back and you fix that, and you go back to the computer again, and this time the program got to card 4006, and it stopped because you forgot to punch a O instead of a zero, or some other stupid reason. I think it was bleak. I think it was dehumanizing. A group of Stanford students filmed their experience, perhaps a little exaggerated. If programmers were driven to suicide by computers, what chance was there for ordinary people ever to use them? Yet within a few decades, the image of the computer would change. Like the book, it would get smaller, cheaper, and become so easy to use that millions would become literate in the new medium. We're going to show you a man actually talking to a computer in a way far different than it's ever been possible to do before. Surely not with his voice. No, he's going to be talking graphically. He's going to be drawing. And the computer is going to understand his drawings. And the man will be using
using a language, a graphical language that we call Sketchpad, that started with Ivan Sutherland some years ago when he was busy working on his doctoral degree. In an era when almost everybody thought that computers were only for crunching numbers, a young graduate student, Ivan Sutherland, had used clever software to make the computer manipulate engineering drawings. With Sketchpad, Sutherland had created the field of computer graphics, and almost 30 years ago demonstrated the power of a whole new way of talking to the computer, interactive computing. But would anybody listen? We were off to a fabulous start in 1960 with Ivan Sutherland's Sketchpad, one of the most extraordinary programs ever written. And the amazing thing to me is that this did not start a vast movement. In fact, it just stood there as an example that people would gaze at. They'd look at the movie and say, yeah, gee, well, that's very inspirational. And they'd go back and do exactly what they were doing, which had nothing to do with interactive computing, because there wasn't any interactive computing. If everyone else does their job well, it'll all go very interesting. A few years later, another visionary, Doug Engelbart, appealed to his colleagues to change the way they thought about computers. In a spectacular demonstration, he showed off a series of brilliant innovations, including a pointing device called a mouse. I don't know why we call it a mouse. Sometimes I apologize. It started that way, and we never did change it. Doug Engelbart is the single most important person in the history of computing, and it's shocking how few people have actually heard of him. It would be as if we all use electricity and light bulbs, but nobody had heard of Thomas Edison. 25 years later, Doug Engelbart walks unrecognized on the Stanford campus. His bold gamble didn't come off. We just thought, boy, then within a year or two, there'll be all sorts of people joining this pursuit and it'll become more of an acceptable activity. And, you know, it seemed, and what I hear from various places is that it stimulated and motivated some people, but it didn't seem to connect us to something that was a viable strand of pursuit for people to pick up. They did not communicate each other. Commercial computer makers were slow to see that computers might become a tool for ordinary people, and just didn't get the point of what Engelbart and Sutherland were saying. Because the establishment never gets it. That's how it is with paradigm shift. The establishment does not see where the next wave is coming from. And even if they hire somebody to tell them where the next wave is coming from, they never believe them, which is exactly what happened with Xerox and Xerox Park. One of the implications of Engelbart's demonstration was paperless communication. And that did not go unnoticed in one quarter. Thank you, Debbie. That was fast. Which is the original? You've just seen the Xerox 9. The Xerox Corporation owed its prosperity to paper copying. If one day paper was to be outdated, then they wanted to be part of the new electronic world. So, in a visionary act, they set up a research center at Palo Alto in California. Xerox Park. And they agreed to fund it for 10 years. As a function of spatial frequency, they gathered together the brightest young computer scientists they could find and gave them a challenge: make computers easier to use. The reason that most of us went to work there was that we felt that this would be an opportunity to bring computing to everyone. Remember, a computer at that time was thought of as something that was very forbidding, difficult, highly technological. You had to be a real expert and a doctorate to understand. You know, that was kind of the public image. And we somehow had to humanize computers and make them a common object that anyone could use. In the years ahead, this unconventional group of young scientists sought a different way of interacting with a computer. But they knew they had far too much technical knowledge to understand the problems of the ordinary user. Technical people live in this tiny little world, actually. We like to think it's a big world, but it's actually a tiny little world. And it's full of phrases that we learned when we were taking math classes. And it's hermetic. And
and it's full of people who like to learn complicated things. They delight in it. And so what you need to have is some way of constantly shocking yourself into realizing that the users are not like us. And children do it really well, because they don't care about the same kinds of things that adults do, and that they can always go out and play ball. They haven't learned to feel guilty about not working yet. It forced us to start thinking about how human mentalities might work. लेकिन इस इंट्रैक्शन को बढ़ा दिया गया और इसी चीज के ऊपर जो हमारा मौजू था वो यही था कि हमने इसको मेरे ख्याल में आप इसको समझ जान लेनी चाहिए. मल्टीमीडिया एनहांसेस मिनिमलिस्ट, इसका मतलब होता है मरसा करना, वो चीजों को आप बेहतर करने के लिए, खूबसूरती के लिए कुछ डिजाइन तैयार करते हैं, मिनिमलिस्ट इसको कहते हैं. टेक्स्ट ओनली कंप्यूटर इंटरफेसेस एंड यील्ड मेजरेबल बेनिफिट बाय गेनिंग एंड होल्डिंग अटेंशन एंड इंटरेस्ट. अगर आपका इंटरेस्ट नहीं होगा आप कभी भी नहीं आएंगे. अगर आपका फेसबुक पे इंटरेस्ट नहीं होता तो लोग इस तरह दुनिया की वहां पे नहीं जाते. आप ज्यादातर तस्वीरें देखना चाहते हैं, अपने इर्द गिर्द के लोगों को देखना चाहते हैं, वीडियोस, ऑडियोस, एनिमेशंस, सच काइंड ऑफ थिंग्स. इन सब ने मिलके एक डिजाइन तैयार किया जिसको हम आज की दुनिया में इंटरेक्टिव करते हैं, और मोस्टली अब लोग टीवी से हटते जा रहे हैं, इंटरनेट की दुनिया में आते जा रहे हैं. ओनली फॉर दैट कि आपकी यहाँ पे हर रिक्वायरमेंट पूरी है. इट्स प्रॉपरली स्ट्रक्चर्ड. मल्टीमीडिया कैन ऑल्सो बी प्रोफाइंडली एंटरटेनिंग एज वेल एज यूजफुल. अब ये मल्टीमीडिया सिर्फ आपको ना सिर्फ एंटरटेन कर रहा है बल्कि बहुत यूजफुल है. अब वो यूजफुल के लिए क्या है जी, मल्टीमीडिया बिजनेसेस ऑब्वियसली आप प्रोडक्ट डेमो दिखा सकते हैं, आप घर पे बैठ के ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं. उसके लिए जरूरी नहीं है कि आप दुकान में जाएं, आउटलेट में जाएं, आप फिर चीजों को देखें. आप घर बैठे हुए चीज, प्रोडक्ट, प्राइसेस, उसके बारे में तमाम इंफॉर्मेशन, ज्यादातर ये जो आप लोगों से डिमांड की जा रही है इस वक्त वो ई कॉमर्स की जा रही है. ई कॉमर्स मीन्स इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स. वट इज इट इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स? आप किसी भी चल जाए, अलफते पे चले जाए या दूसरे चले जाए, दे वॉन्ट कि उनका बिजनेस ग्रो करे, नॉट ओनली फॉर वो एक दुकान तक महदूद ना रहे, उनका बिजनेस थ्रू आउट द वर्ल्ड मिले. Alibaba.com चाइना की कंपनी, अमीर तरीन लोग बन गए, richest people of China बन गया सिर्फ एक वेबसाइट से, वो एक इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स की. Amazon.com दुनिया की और जितनी भी वेबसाइट्स आप देखते हैं सब खरीदो फरोख्त कर रही हैं. वो सब क्या कर रही हैं? आपको सेल कर रही हैं प्रोडक्ट्स. वो चीजें प्रोडक्ट्स करती हैं, आपको शिपमेंट करती हैं, चीजें करती हैं. ये सब कैसे हो रहा है? आपको डेमोज देते हैं, सिमुलेशन देते हैं, डेटाबेसिस देते हैं, कैटलॉग देते हैं, मैसेज करते हैं, आपको टेलीफोन कॉल्स आ जाती हैं. ये सारी प्रोवाइडेड ऑन मैनी लोकल वाइड एरिया नेटवर्क. लैन आप लोग समझते हैं ना, वाइड एरिया नेटवर्क भी समझते हैं, कम्युनिकेशन आप लोगों ने पढ़ी है. एक लैन होती है, एक वैन होती है, एक मैन होता है. मैन क्या होता है? एरिया नेटवर्क. यूजिंग अब यही क्वेश्चन आ जाए तो इसके आंसर्स आप लोगों ने समझने हैं कि उसका एग्जैक्ट वर्ड ही लिखना है. आफ्टर अ मॉर्निंग ऑफ माइंड नंबिंग ओवरहेड प्रेजेंटेशन आ सकती है डिलीवर्ड टू द नेशनल सेल कॉन्फ्रेंस. जैसे मैंने अभी आपका रिजल्ट आपको दिखाया, ग्राफिक की सूरत में आपके सामने आ जाए. द कंप्यूटर इज मैनिपुलेटिंग ईच एंड एवरी इंफॉर्मेशन. मुझे जरूरत नहीं है आप लोगों का देखने की ये क्या रिजल्ट क्या है. मुझे ओवरऑल क्लास की कारकर्दगी देखनी है, मुझे अपनी सेल देखनी है, मुझे बिजनेसेस देखने हैं, मुझे ये देखना है कि आज की सेल क्या हुई है. फोटोग्राफ्स आप लगा सकते हैं, सिमुलेशन प्रायर टू. आजकल डॉक्टर जो हैं वो ऑपरेशन करने से पहले सिमुलेशन लगा के देखते हैं कि अगर हमने इसका ऑपरेशन इस तरह से किया तो क्या ये कामयाब होगा. हवाई जहाज में बैठाने से पहले पायलट को चेकिंग कर ली जाती है, जमीन के ऊपर सिम्युलेटर लगा के कंप्यूटर के अंदर ही उसको फील होता है सब कुछ. कई वैसे ही मैं हवाई जहाज में बैठा हूँ या मैं स्पेस शटल में बैठा हुआ हूँ, सिम्युलेशन करके देख ली जाती है, उसका जांच लिया जाता है कि इसको कितना कुछ आता है, वो कंप्यूटर उसकी मेजरमेंट कर लेता है. बजाय इसके कि हम उसको तजर्बाती तौर पर F-16 के ऊपर चढ़ा दें और वो उसको गिरा के बैठ जाए, सच काइंड ऑफ थिंग. मेडिकल इसी तरीके से कॉमन प्लेसेस. इमेज कैप्चर हार्डवेयर इज यूज. इमेज कैप्चर कभी देखा है किसी ने? आजकल तो बहुत आम है ये कैप्चा जो आप करते हैं अपने मोबाइल से. आप किसी को लाइक कर देते हैं, वहां पे आता है ना, आप इसको लाइक करें, आप अपने मोबाइल से इसको करते हैं वो लाइक हो जाता है. ये कौन सी वाली वेबसाइट है? वाइबर भी इसी तरीके से कर रहा है. व्हाट्सएप, आपने अपने कंप्यूटर को इसको लिंक करना है तो आप इमेज करते हैं, सारी इंफॉर्मेशन मुंतकिल हो जाती है. ये चीजें अब आम हो चुकी हैं, इनके ऊपर अब बात करना उस तरह से. लैपटॉप, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट, अब इन सब को वाईफाई, व्हाट इज एप्लीकेशन ऑफ वाईफाई?
गलत वाईफाई का कोई एब्रीवेशन नहीं रिमेंबर इट ब्लूटूथ वाईफाई कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी मेक कम्युनिकेशन इंस्टॉलिंग मल्टीमीडिया कैपेबिलिटी डिक्रीजेस मीनिंग मोर एप्लीकेशन डेवलप बोथ इन हाउस अब धड़ाधड़ एप्लीकेशन बन गए आप लोग भी जो तैयार हो रहे हैं आप लोग भी एप्लीकेशन बनाने के लिए अब आपके आप विंडो 10 पे आ चुके हुए हैं विंडो 10 की एप्स आ रही हैं जदीद से जदीद एप्स एंड्रॉयड एप्स फ्लाई एप्स मुख्तलिफ लैंग्वेजेस क्यों सिर्फ एक काम के लिए कि ह्यूमन इंटरफेस आप बना सकें एक ऐसा इंटरफेस जिसके जरिए आपकी कम्युनिकेशन एक आम आदमी एक बाजार में आपका इवन आप देखें कि अगर हमने ह्यूमन इंटरफेस इतना आसान ना बनाया होता तो एक पेंट में रहने वाला एक आम आदमी किस तरीके से अपनी प्रोडक्ट को सेल कर सकता वो आप लोगों ने इंडिया में इश्तिहार चलता था ना बट एन आइडिया सर जी वो अमिताभ अभिषेक बच्चन हमेशा इसकी पोर्ट्रेट कर रहा होता है आइडिया आइडिया ही तो था आइडिया ही जनरेट करते हैं आज आप इंफॉर्मेशन ईच एंड एवरीथिंग की अपने घर के ऊपर यूज करते हैं आप कि वो पेरेंट्स जिनका कभी कंप्यूटर से इंटरेक्शन नहीं रहा बच्चे छोटे छोटे अब वो मोबाइल एडिक्शन की तरफ जा रहे हैं सो अब इस तरह से ये यूज बढ़ना शुरू हुआ अगर सिर्फ हम रहते टेक्स्ट तक तो शायद हम अपनी बात उनको कन्वे नहीं कर सकते जैसे अभी आप लोगों के साथ मैंने ये जो डार एजुकेशन है ये एक मल्टीमीडिया साइट है अब आपकी अट्रैक्शन बढ़ रही है वो किस तरह से है स्कूल्स आर परहैप्स द डेस्टिनेशन मोस्ट इन नीड ऑफ मल्टीमीडिया सबसे ज्यादा चाहिए आप लोगों ने वो एक बेकन हाउस वालों का क्या कॉलेज है उसमें क्या कहते हैं जी आप एडमिशन लें साथ में एक कैफ लीजिए ये भी जो इस वक्त हमने ये सॉफ्टवेयर डेवलप मैंने किया है ये अभी तक मैं 5 से 6 यूनिवर्सिटीज को दे चुका हूँ सिर्फ इसीलिए ताकि उनकी अट्रैक्शन बढ़ जाए टीचर्स कैन कम्युनिकेट देम ये नहीं क्लास से खत्म हुआ वो क्विजेस बना रहा है वो असाइनमेंट्स दे रहा है अब उसका दर्द सर खत्म हो जाए कंप्यूटर कैन फेक इट वेरी इजीली यहाँ पे एक जगह पे वो आएगा भी कि स्टूडेंट्स अपना एग्जाम दे रहे हैं एंड टीचर बिकम द कोर ऑफ द टीचिंग एंड लर्निंग प्रोसेस अब आप और उसके अंदर लर्निंग प्रोसेस में आ गए अब आपको आजादी दे दी गई आपने लर्न करना है अपनी फिजिबिलिटी से करना है आपके पास टाइमिंग देखनी है आपका मूड देखना है ये पॉसिबल नहीं था इससे पहले पॉसिबल नहीं था सुबह 8 से लेकर आपकी क्लासेस जो थी वो 4-5 बजे तक चल रही हैं मूड नहीं है बीमार हो गए हैं या कोई दोस्त ने कहा कि चलें आओ इधर आ जाएं टॉपिक बोरिंग लग रहा है सच काइंड ऑफ इमोशंस जरूरी नहीं है एट द सेम टाइम ऐसा कभी भी नहीं होता कि आप सब एक जैसी कैपेसिटी से लर्न कर रहे हैं हाँ अगर आपको आजादी दे जाए और आप अपने फ्रेश मूड में जहां पे भी आपका दिमाग आराम से चीजों को एक्सेप्ट करने के ऊपर तैयार है आप लर्निंग मोड में आ जाए एनरिचिंग द लर्निंग प्रोसेस इस चीज ने एनरिच कर दिया अब हम लोग एक दूसरे को लर्न कर सकते हैं अंडरस्टैंड कर सकते हैं इमरजेंसी और उसके साथ लर्निंग प्रोसेस इंक्रीज हो गया अब स्टूडेंट्स न्यूज लेटर्स मेक ओरिजिनल मैनिपुलेशन अब मैंने जैसे अभी आपको वीडियो दिखाई आपको मैं ओरिजिनल इन्फॉर्मेशन की तरफ लेके जा सकता हूँ कि ये हैपनिंग है आपके जेहन में ये नहीं कि ऐसा ही होता है नहीं हम उसको विजुअलाइजेशन कर सकते हैं ऑडियोज दे सकते हैं जैसे पास के अंदर हम अगर असाइनमेंट दे रहे हैं तो हम उनको कोई ऑडियो लेक्चर सुनने को दे दें कि इसको सुने और इसको मैनिपुलेट करें प्रोसेस करें द कैन बी डिजाइन एंड रन वेबसाइट्स अ स्कूल बिकम मोर अ पार्ट ऑफ इंटरनेट मल्टीमीडिया अराइव ग्लास फैब और ओवर अ नेटवर्क अमेरिकन सिस्टम ब्रिटेन सिस्टम वो ये चाहते हैं कि उनके तमाम स्कूल्स आपस में कम्युनिकेट हो रहे हों आपस में कनेक्टेड हो रहे हों अगर एक टीचर एक जगह पे बहुत अच्छी कारकर्दगी दे रहा है उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे आ रहे हैं तो उसके इलम से पूरा मुल्क फायदा उठाए सिर्फ वो क्लास के स्टूडेंट ना उठाएं आपके लिए वो एक टीचर जो है वो अपनी कम्युनिकेशन करे और स्टूडेंट्स ऑल ओवर द कंट्री उसका लेक्चर सुने ये उसी वक्त पॉसिबल है अब फाइबर ऑप्टिक्स आ चुकी है रियल टाइमिंग बहुत बढ़ चुकी है आजकल आप लोग देखते हैं वो वर्कशॉप होती थी एक जमाना होता था कि बाहर से टीचर्स आते हैं लेक्चर आते हैं जी ऑडिटोरियम्स होते हैं आजकल कोई नहीं आता स्काइप के जरिए मैं बहुत सारी वर्कशॉप देता हूँ नॉट ओनली इन पाकिस्तान बट आउटसाइड द पाकिस्तान तो मैं अपने कंट्री में बैठ के उनके सर ये स्काइप के जरिए मैं उनसे कम्युनिकेट हो जाता हूँ यहाँ पे और भी बहुत सारे कम्युनिकेशन मेथड्स हैं मेरे कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो इस वक्त 3 से 4 डिफरेंट कंट्रीज में हैं और वो रात को एक टाइम पे यकजा हो जाते हैं मैं उनको लेक्चर्स देता हूँ इट्स क्वाइट पॉसिबल इट ओनली पॉसिबल विद द हेल्प ऑफ द मल्टीमीडिया सिस्टम्स ये किस तरह पॉसिबल है कि आप उनसे इंटरेक्शन कर रहे हैं आप उनके सिस्टम में भी जा रहे हैं टीम व्यूअर इज देयर आपके अलावा इसके अलावा विज आईक्यू है सच काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर मेक द पॉसिबिलिटी टू मेक अ ह्यूमन काइंड ऑफ इंटरेक्शन
वो एक जमाना चला गया कि टीचर आपके घर में आएगा, वो ट्यूशन पढ़ाएगा, ये सब चीजें ऑब्सोलीट हो जाएंगी। टीचर अपने घर में बैठा है, आप लोगों के साथ इंट्रैक्शन में है एंड यू कैन लर्न इट, और आपका इंट्रैक्शन टीचर से चाहिए, वो आपसे कम्युनिकेट भी कर रहा है, आप उसको देख भी सकते हैं, आप उसको सुन भी सकते हैं, आपके एरर आते हैं वो आपके कंप्यूटर में से एरर उसी में निकाल भी देता है, तो और क्या मकसद है इस चीज़ में? जैसे फाइट ट्रैफिक, कंपेयर ऑफ पार्किंग स्पेसेस, आप घर से निकलने लगे आपको पता चल जाए कि आप लोग पहले हैं, आपको ये पता चल जाए कि आपकी ट्रैफिक आगे से मुंजमद है, आप अपनी पार्किंग स्पेस देख सकें, सच काइंड ऑफ थिंग्स, बिल्स, पेमेंट्स, सच काइंड ऑफ मोड ऑफ इंफॉर्मेशन आर नोन एज द मल्टीमीडिया। मल्टीमीडिया ने हमें आगे की तरफ लेके गए और हम इस चीज को समझते गए कि हमें अब घर के अंदर बैठे हुए आप बिल पेमेंट्स कर सकते हैं, आप उसको देख सकते हैं कि आप डीवीडीज, सीडीज, टेलीविजन, आप अपनी रिकॉर्डिंग्स कर सकते हैं, आप घर के ऊपर ये अब जैसे एक वेबसाइट है निंटेंडो, मेरे ख्याल में एक्सबॉक्स बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, एक्सबॉक्स देखा होगा, वीडियो गेम्स आप लोग खेलते हैं, अब ये सारी गेम्स ये घर के अंदर इंट्रैक्शन बढ़ गई, इसके साथ साथ इंफॉर्मेशन बढ़ गई। अब सिर्फ निंटेंडो की बात करें कि ये गेम्स प्लेयर हैं, 118 मिलियन गेम प्लेयर्स हैं जी वर्ल्ड वाइड, 118 मिलियन लोग खेलने वाले हैं, इतनी बड़ी तादाद घर पे बैठ के वीडियो गेम्स में, कितने लोग हैं जो ऑनलाइन के ऊपर गेम्स खेलते हैं, तो उसमें वो आजकल वो वर्चुअल रियलिटी वाली भी आती हैं, आप पूरा वो बनाते हैं, जंगें लड़ी जा रही होती हैं, हर एक का किरदार होता है, सच काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन, कई गेम्स आ जाती हैं, कोई टैक्सी ड्राइवर बना हुआ है, कोई पुलिस वाला बना हुआ है, पूरा एक इमेजिनेशन वर्ल्ड कायम कर लिया जाता है। ये सब कुछ आप मल्टीमीडिया की बेसिस पे हो रहा है और ये सब आप ऑनलाइन थ्रू द वेबसाइट्स यू आर परफॉर्मिंग सच काइंड ऑफ थिंग्स। और टुडेज लास्ट टॉपिक अबाउट दैट एंड दैट वाज मल्टीमीडिया इन पब्लिक प्लेसेस, सॉरी मल्टीमीडिया इन पब्लिक प्लेसेस, ये जिस तरह से ये ग्रोसरी है, आप घर के ऊपर ही आप शॉप कर सकते हैं, ई कॉमर्स कर सकते हैं, आप उनकी प्रोडक्ट्स देख सकते हैं, वो प्रोडक्ट्स आप उनकी वेबसाइट पे मेजर कर सकते हैं, प्राइसेस कंपेयर कर सकते हैं, आप अपने बहुत सारी और इन्फॉर्मेशन को गैदर करके देन यू कैन सेंड देम इन्फॉर्मेशन एंड वो आपको परचेज जो आपने किया है वो आपको घर तक पहुंचा सकते हैं। द वे वी लिव इज चेंजिंग इन मल्टीमीडिया पार्टनर्स ड्यू टू द डे टू डे एक्सपीरियंस एंड अवर कल्चर। इमेजिन अ फ्रेंड्स अबाउट ऑफ मॉडलिंग ड्रंक डायलिंग ऑन अ न्यू आईफोन विद द कैमरा एक्सीडेंटली इनेबल्ड, और आप उसको शोज अ मेन्यू स्क्रीन फ्रॉम अ सुपरमार्केट, आप उस वो सारी फिल्म जो है वो आपके साथ वर्किंग कर सकती है, आप यू कैन डू दैट। अब उसके साथ साथ आपके कलर्स हैं, उसके कलर्स के नंबर्स भी हैं, जब मुख्तलिफ किस्म के कलरिंग शुरू हो गई, फ्रिक्वेंसी चेक हो गई, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल ग्रीन है 469 है, स्टील है 490B है, इनकी कलर टेबल्स आ जाएंगी जो कि आज कोशिश करते हैं कि हम इसको देख सकें, वो सीरियलाइजेशन, वो डिजिटलाइजेशन, कलर्स, ग्राफिक्स, इमेजेस, इन सब चीजों ने हमें दिया। अब जैसे अगर आप इस एक वेब पेज को देखें, इसका ग्रॉसरी की एक वेबसाइट है, ये फर्स्ट वेबसाइट्स में थी, अब आप प्रोडक्ट्स को देख सकते हैं, उनकी कलरिंग को समझ सकते हैं, इमेजेस को समझ सकते हैं, सच काइंड ऑफ थिंग्स वाज देयर। एंड द लास्ट टॉपिक जो आज का है वो है वर्चुअल रियलिटी, वो जो मैं आपसे बात कर रहा था, इसको VR कहते हैं, VR स्टैंड फॉर वर्चुअल रियलिटी, और एक लफ्ज हम यहाँ पे यूज करेंगे VRML, वर्चुअल रियलिटी मॉडलिंग लैंग्वेज। लैंग्वेज से क्या मुराद है, ये हम इसको अभी थोड़ी देर में डिस्कशन करते हैं कि लैंग्वेज होती क्या। लेकिन जो आप हेलमेट, स्पेशल ग्लव्स, बिजार ह्यूमन इंटरफेसिस अटेम्प्ट टू प्लेस यू इन साइड अ लाइफ टाइप, आप मुख्तलिफ चीजें इस्तेमाल करते हैं, मोटरसाइकिल पर जा रहे हैं तो आप हेलमेट पहनते हैं, Why? आप अपने आप को सेफ्टी पे पर्पजेस पे रख रहे हैं, सच काइंड ऑफ थिंग्स। लेकिन अगर आपने वर्चुअल रियलिटी पे आना है तो आपकी जो प्रोसेसिंग स्पीड है वो 30 टाइम्स फास्टर होनी चाहिए ह्यूमन के लिए, तभी आप उसको इंटरेक्ट करते हैं। साइबर स्पेस इज मेड अप ऑफ थाउजेंड ऑफ ज्योमेट्रिक ऑब्जेक्ट्स पोस्टेड इन थ्री डायमेंशनल स्पेस। 3D क्या होता है, डायमेंशंस, ये जो आपकी एक्स वाई जी इस वक्त हम बात करते हैं, 3D के ऊपर आप जा चुके हैं, इस वक्त कई मूवीज आप देखते हैं जो 3D के अंदर आ रही हैं,
Frozen is movie and many more other movies are there जो कि इस वक्त 3D आप conversation क्यों हो रही है last one आपकी क्यों conversation हो रही है अबू जी मैं आपसे बात कर रहा था F-16 की Boeing 777 सिमुलेशन पहले ही कर ली जाती है कंप्यूटर उसके लिए सिमुलेटर यूज करता है वो सिमुलेशन में आपको वो पूरी अभी मेरे ख्याल में अगर आप फोर्ट्रेस एरिया में ये फोर्ट्रेस स्क्वायर है वहां पे आप चले जाएं तो और इसके अलावा आई थॉट रेस कोर्स के अंदर भी फोर्ट्रेस स्टेडियम दोनों जगहों पे आपको वो 4D और 5D डायमेंशन के अंदर भी लेके जा रहे हैं वो बकायदा मूवी दिखाते हैं उसमें बैठ जाते हैं देन आपको पूरा फीलिंग होती है सेकंड ऑफ थिंग्स इज अ 5D वी आर मूविंग फ्रॉम 3D टू 5D इंटरेक्टिव मीडिया एट द फुलेस्ट इंफॉर्मेशन और यही आज का हमारा टॉपिक था थैंक यू वेरी मच अल्लाह हाफिज़